आज हम खेलने वाले हैं डू थेफ्ट वॉर्स। तो गेम स्टार्ट करेंगे, उसके बाद आपसे मिलते हैं। मैंने तो ये इलीगल वाला मोड डाउनलोड करके रखा है गूगल से, क्रोम से। तो मेरे पास अनलिमिटेड मनी और टैक्स। मेरे पास एक ये कार है, एक वो कार है जिन पे एरो बने हुए। और आज मैं खरीदने वाला हूँ गन्स की। देखते हैं, पहले घूमते हैं, फिर जाएंगे मिलिट्री बेस के अंदर। थोड़ा सा इधर उधर जाके देख लेते हैं, उसके बाद मिलिट्री बेस में जाएंगे। पहले खाना भी खा लेना। और वेपन देसी कटेगी। उसके बाद मैं जाऊंगा खाने वाली शॉप पे। मेरे पास तो और वेपन है। बस अब हम चलते हैं जरा मिलिट्री बेस में। मिलिट्री बेस से हेलीकॉप्टर चोरी करेंगे। उसके बाद जाऊंगा सीधा एयरक्राफ्ट कैरियर से फाइटर जेट उठाने। तो चलते फास्ट चलेंगे, टाइम जा रहा है। जैसे सीधा, उसके बाद आगे से राइट। ये शायद मैं गलत रोड पे आ गया हूँ। ग्रीन कैपेसिटी नहीं आएगा। चलते हैं, लेकिन अब सीधे रास्ते पे चलेंगे, गलत भी होगा। ये अभी नहीं आता है दोबारा यूज करना। उसके बाद इसके आगे आगे से राइट, आगे से राइट, उसके बाद आगे से लेफ्ट, लेफ्ट जाएंगे। उसके बाद लेफ्ट जाएंगे, फिर आप जैसे एयरपोर्ट से आप फाइटर जेट उठाते तो ये शायद आप एयरक्राफ्ट के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन मैं जो मिलिट्री बेस से हेलीकॉप्टर चोरी करूँगा। ये है एयरपोर्ट, इसके अंदर जाएंगे तो आपको हेलीकॉप्टर मिल जाएगा। हेलीकॉप्टर तो नहीं है, लेकिन जेट तो है। फाइटर नहीं, वो नॉर्मल पैसेंजर वाला। यहाँ से ये देखो जा रहे हैं, डायरेक्ट चलते हैं फैक्ट्री एरिया पे। उसके बाद उसके आगे मिलिट्री एरिया, एलियन वाली साइड। उधर कोई भी गाड़ी नहीं चलती। मुझे एयरक्राफ्ट कैरियर पे साइड हो जाऊँ। ये है रोड, इसको मेरा टायर एक पंचर हो गया। पिचक ये आ गई लेफ्ट साइड, गलती से मिस्टेक हो गई। सीधा चलते हैं। अगर आपको वोट नहीं करने आर्मी के साथ तो आप इधर से भी ले सकते हैं।
ये सामने रुका है छोटा सा ट्रक। मैं तो आर्मी का हेलीकॉप्टर चोरी करूँगा। ये रुका एक मिनट। तो ये पड़ा ये आप कवर जानवर ट्रक के लिए काम हो जाएगा। हिडन प्लेस आर्मी की हिडन इन प्लेस 5 स्टार वांटेड लेवल लगने वाला है। इसमें टैंक भी है, आर्मी की कार्स भी है, बेस छोटी है, हेलीकॉप्टर्स भी है। तो मैं तो फाइटर चूज करूँगा, नॉर्मल की करूँ तो बदले में कर ही रहा हूँ। भागो 5 स्टार लेवल गेस्ट और रेस्ट मत करो। भागो भागो कभी कपड़े भी आ जाए। ये सामने एयरक्राफ्ट इस पर कोई आदमी नहीं है। इस पर खाली आओ चीज़ें गिराओ वापस आप पुलिस वाला भी हेलीकॉप्टर उठा सकते हैं। पुलिस स्टेशन में भी कर सकते हैं। सीढ़ियाँ लगेंगे ये मेरे फाइटर पे कहाँ पे मेरा RPG नीचे नजर आ गई घास पानी में दूसरे इसमें गलत चीजें खराब का आ जाता है पूरा सेल्फिश। चलते 4 बार करेंगे पुलिस स्टेशन को चलाएगा आपको चलता है कोई भैंस पानी कोई बात नहीं। एक के 47 RPG पड़ी है एक तरीके पड़ी है। गेट से सलामत है दोस्तों पर चलकर गया हैप्पी बर्थडे घाटी जल्दी जल्दी पुलिस यार पीछे पड़ गई। स्टेप तो करेंगे पुलिस को भी ये अच्छी बात है। अभी से चल रही है पहले ऐसे चल रहे तो क्या जाता है। ये बगाटी में लगता है मुझे अपने पास रखना ये पैसे तो लगेंगे पैसे नहीं लगे जाता है। तो भाई कार परचेज करनी है तो कौन कौन सी ये तो मेरे पास थी नहीं। ये बात अभी तक अवेलेबल बनी है तो मेरी गाड़ी बाहर निकल के दो। मैंने तो परचेज की हुई है
आप सबको तो परचेज करनी पड़ेगी। मैं अभी गेम सेव नहीं करूँगा, जहाँ पर रुकूँगा वहीं पे गेम सेव हो जाएगी, फिर ये गाड़ी में फिर चली जाएगी, तो मैं गेम सेव करूँगा। चले जाता हूँ फिर जहाँ मैं पार्क तक गेम सेव करता हूँ। गया बंदा काम। चलते हैं, मेरा बुरा भी हो रहा। गेम सेव करने के पीछे चल, ढंग से पार्क हो, पीछे चल। पीछे चल यार, गाड़ी आवाज में से पार्क नहीं हो रही। हाँ अभी गेम सेव फोन की तरह मेरा गेम सेव। वो कौन है? वो टायर में पंचर हो गया। वापिस वापिस कोई आया तो उड़ा दूंगा। अगला एपिसोड होगा ज़ोंबियों के ऊपर।